देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होने वाला है। अरे भाई क्या हो रहा है, सीढ़ी लगा आ गया, जा रहे कबूतर उतर रहे, देखिए देखिए सीढ़ी लेके भाग गया भाई। वीडियो में लास्ट तक बने भाई, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और शेयर जरूर करिएगा, और नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा भाई। देखिए अरे पूरा गुस्सा लेके कहाँ जा रहे हैं भाई, क्या कबूतर निकाल दिए।